अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल और आप देख रहे हैं जीआर ऑफिशियल। तो कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज निकल रहा हूं सफ़र पे। तो मैं जा रहा हूं लाहौर अपनी बाइक पे, होंडा 125। और सामान जो है मेरा वो मैंने पैक कर लिया है अभी। तो अभी मैं निकलने लगा हूं लाहौर के लिए। तो आप सब ने मेरे लिए दुआ करनी है। ये मेरा बैग है और ये लैपटॉप और चश्मा वगैरह और हेलमेट हेलमेट और ये सारी चीज़ें मैंने अपनी पैक कर ली हैं। तो अभी मैं निकल रहा हूँ। तो सब दोस्तों ने मेरे लिए दुआ करनी है कि मैं खैर खैरियत से पहुँच जाऊँ। तो चलते हैं अपनी बाइक की तरफ। जी तो दोस्तों, मैं आ गया हूँ अपनी बाइक पर और अभी जो है अब चलते हैं। सबसे पहले इसका जो है फ्यूल डलवाते हैं इसमें। और अभी सफ़र के लिए मैं बिल्कुल रेडी हूँ और फ्यूल डलवाने के बाद फिर जो है ना वो मेन रोड पर निकलते हैं। तो जैसे जैसे आगे आगे जाएंगे फिर आपको सब चीज़ें जो है ना वो दिखाते जाएंगे। तो जी तो दोस्तों, फ्यूल हमने डलवा लिया है, टैंक फुल करवा लिया है इसका। तो अभी हम निकलते हैं अपने सफ़र पर। तो आप सब ने मेरे लिए दुआ करनी है। और मैं एंड पे फिर आपको ये जो होंडा सिटी 125 2021 मॉडल है इसकी आपको एवरेज भी बताऊंगा। तो आप देखते रहिए मेरा चैनल जीआर ऑफिशियल। तो इंशाल्लाह मैं आगे आगे आपको दिखाता हूँ क्या क्या करना है आगे। और भी काफ़ी सारे प्लान्स हैं। तो वो आगे चल के फिर आपको जैसे जैसे चलते हैं तो फिर आपको बताता चलूँगा। जी तो अभी ये जो इसमें पेट्रोल डला है 800 रुपये का। तो इसका टैंक जो है ना फुल हो गया है। पहले भी पेट्रोल था इसमें। तो अभी 800 का डला है। तो ये एवरेज निकालेंगे आगे चल के। तो अभी चलते हैं अपने सफ़र पर। सब लोगों ने दुआ करनी है। तो
है सतलुज की पुल पर। तो ये हम क्रॉस कर रहे हैं। भावलनगर से हम निकले थे तकरीबन 5:45 पर और अभी टाइम हो रहा है 6:15। तो हमें आधा घंटा लगा यहाँ तक पहुँचने के लिए। हम बड़े सुकून से जा रहे हैं इंजॉय करते हुए। तो अभी दरियाए सतलुज की पुल जो है क्रॉस करते हुए आपको दिखा रहे हैं, तो आगे चलते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं आरफ वाला। तो अभी तकरीबन 200 किलोमीटर का सफ़र बाकी है। अभी हम 5-10 मिनट इधर रुके हैं। तो अभी फिर निकलते हैं आगे इंशाल्लाह। फिर आगे किसी नए स्टाफ पर मुलाकात होती है। तो दोस्तों वेलकम बैक। अभी हम जो है उकाड़ा पहुंच चुके हैं। उकाड़ा बाईपास हमने क्रॉस किया है। तो उसके साथ ही एक लेफ्ट साइड पे जो है शेल का पंप आता है। उसके साथ ही एक खान का होटल है। तो वहाँ हमने थोड़ा रुके, रिफ़्रेशमेंट की। और रिफ़्रेशमेंट करने के बाद हम अभी अपना सफ़र जो है कंटिन्यू करते हैं। तो मिलते हैं आगे किसी नेक्स्ट स्टॉप पर। तो उम्मीद है इंशाल्लाह अब स्टॉप जो है लाहौर ही होगा हमारा। तो मिलते हैं लाहौर पहुँच के।
दोस्तों फाइनली हम जो है आपकी दुआओं से और अल्लाह के करम से लाहौर पहुंच चुके हैं। तो अभी जो है बहुत काफ़ी सारे थक चुके हैं, तो अभी चल के करते हैं रेस्ट जी। तो दोस्तों हम फाइनली पहुंच चुके हैं लाहौर, और लाहौर पहुंचने के बाद थकावट जो है काफ़ी हो चुकी है, और मेरी आंखों से आपको पता भी चल रहा होगा कि मैं बहुत थक चुका हूँ। तो अभी जो है बस रेस्ट करने के मूड में हूँ। अभी दिल कर रहा है कि बस अभी बिस्तर लगा के जो है जल्दी से लेट जाऊँ। तो अभी बहुत सारी थकावट हो चुकी है, लेकिन रास्ते में मज़ा भी बहुत आया, तो आपसे गपशप भी होती रही। अभी करते हैं रेस्ट, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।